भाई एक चाय देना। यही दे दूं या गरम करके दूं? यही दे दो। डिश में दूं या कप में? कप में दे दो। कागज के कप में दूं या स्टील के कप में? कागज के कप में। फूल भरूं या कटिंग? फूल। लीजिए। अब देख तू कितने हुए? 20 रुपए। अभी दे दूं या कल चलेगा? अभी ही दे दीजिए। कैश दूं या ऑनलाइन कर दूं? कैश कर दो। चिल्लर दूं या नोट? नोट दे दो ना। नोट 10-10 की 2 दूं या 20 की 1 दे दूं? 20 वाली 1 दे दो। 20 की लाल वाली दूं या हरी वाली? अरे लाल दे दो। लेफ्ट हाथ से दूं या राइट हाथ से? राइट हाथ से दे दो। ऐसे दूं या ऐसे दूं? नहीं चाहिए पैसे, रहने दो, चलेगा।